Hello my dear students, you are welcome back in my YouTube channel English World with Varsha. And in this video, we will read the first poem, A Photograph by Shirley Toulson of CBSC Class 11th Hornbill book. First, I will introduce you to the poem. And the introduction of the poem is that the poem captures three different moods and situations in three stanzas. The first one tells about a snapshot or a cardboard photo of three girls. They are cousins. The eldest one, 12 years old, became the mother of the poetess after marriage. They are enjoying a sea holiday, putting on funny dresses. Their uncle clicks the camera and captures the smiling face of all the three. Some 20 or 30 years later, the mother looks at the photo and laughs. She tells the poetess how her cousins Betty and Dolly had all dressed for the holiday. The outgoing on the beach in quaint dress was the mother's past. But her laughter has become a thing of her past. For the poetess, the mother passed away some 12 years ago. The void or the emptiness created by her death has made the poet's life dull and eventless. Now, I'm going to provide you complete summary of the poem A Photograph by Shirley Toulson in English. So let's start to begin. The poetess is Shirley Toulson looks at the photograph of her late mother with her two cousins on a sea beach. The mother was the eldest of the group, 12 years old, with a lovely face. They were taken at the beach by the uncle who clicked the camera. The girls stood in a shallow water. The sea waves seemed to be washing their feet, which changed fast with the passage of time. Only the sea has shown no changes in its behavior over the years. The mother happened to see her photo after a time gap of some 20 or 30 years. She was amused to see the strange dress of all the three girls. She blushed, laughed, and used to smile to watch the pictures. She told the poetess that they had been dressed for the pleasure trip by her cousins Betty and Dolly. The sea holiday was the mother's past, but after she passed away, her laughter became a thing of the past of the poetess. Both had lost their newness with the passing of time. The photograph is twisted and faded. The memory of the mother's laughter has also grown faint. The mother of the poetess died some 12 years ago. The poetess has faced only blank silence after mother's death. She has nothing to say. तो आखिर हम फोटोग्राफ रखते क्यों हैं? क्यों क्लिक करते हैं? तो जाहिर सी बात है हम अपने मेमोरीज को कैप्चर करने के लिए फोटोज क्लिक करते हैं. अपने उन छोटे छोटे पलों को, अपने उन छोटे छोटे मोमेंट्स को कैप्चर करने के लिए हम फोटोग्राफ की हेल्प से फोटोज क्लिक करके उनको कैप्चर कर लेते हैं. और इस पोएम में जो पोएटेस है शर्ली टाउलसन, वो कहती हैं कि जो फोटोग्राफ वो अपने माँ की देख रही थी, उसमें उनकी माँ की काफ़ी सारी मेमोरीज जुड़ी हुई थी. क्योंकि ये जो फोटोग्राफ पोएटेस देख रही हैं, वो उनके माँ की बचपन की फ़ोटोग्राफ थी, जब उनकी माँ कुछ 12 या 13 साल की थी. और जब पोएटेस उस फोटोग्राफ को देखती हैं, तो उन्हें ये याद आता है कि किस तरह से उनकी माँ उनको इस फोटोज़ को दिखाती थी, और इस पिक्चर को देख करके वो कैसे मुस्कुराया करती थी, कितनी खुश हो जाया करती थी. फ्रेंड्स, आई विल एक्सप्लेन द पोएम इन हिंदी लाइन वाइज. And the first one paragraph is, the cardboard shows me how it was when the two girl cousins went paddling, each one holding one of my mother's hand, and she is the big girl some 12 years or so. इस स्टेंजा में पोएटिस बता रही हैं कि उनकी माँ कैसे दिखा करती थी जब वह छोटी लड़की थी. वो अपने कज़न सिस्टर के साथ सी बीच पर गई थी, वहाँ एंजॉय कर रही थी.
पोएट की मॉम अपने दोनों कजन सिस्टर से बड़ी है और उन दोनों कजन सिस्टर ने पोएटिस की माँ के दोनों हाथों को पकड़ के रखा है। और जब पोएटिस की माँ वहाँ समुद्र तट पर सी बीच पर अपने सिस्टर्स के साथ घूमने गई थी तो वहाँ पानी की जो लहरें हैं वहाँ उठ उठ कर आ रही थी, जिसमें वो संभल संभल कर चल रही हैं। सेकेंड पैसेज इज ऑल थ्री स्टूड स्टिल टू स्माइल थ्रू दियर हेयर एट द अंकल विद द कैमरा अ स्वीट फेस माई मदर्स दैट वॉज बिफोर आई वॉज बॉर्न एंड द सी विच एपियर्स टू हैव चेंज्ड लेस वर्स्ट दियर टेरिबली ट्रांजिट फिट। पैसेज में पोएटिस बता रही हैं कि समुद्र के किनारे जब वहाँ नंगे पैर उनकी मदर और उनकी दोनों कजिन सिस्टर घूम रहे होते हैं तो हवाएं भी तेज चल रही थी, तीनों बहनें मुस्कुरा रही थी और तेज हवाओं से उनके बाल उनके चेहरे पर आ रहे होते हैं। और उसी समय पोएटिस के मदर के अंकल उनकी फ़ोटोज़ क्लिक कर रहे थे। और अब पोएटिस बता रही हैं कि जब उनकी माँ की फ़ोटोज़ क्लिक हो रही थी तो उस फोटोज़ में उनकी माँ कितनी सुंदर दिख रही थी। लेकिन ये बात तब की है जब पोएटिस का जन्म नहीं हुआ है, उनकी माँ खुद बचपन में है। और उस फोटो में ये भी दिख रहा है कि कैसे उन तीनों बहनों के पैरों को, जो समुद्र में उठने वाली बहनों के पैरों को पखार रही थी, लड़कियों के पैरों की तो शक्ल बदल गई। मीन्स पहले वो बचपन में थी तो उनके पैर छोटे थे, अब बड़े हो गए हैं, उनके पैरों का शेप तो बदल गया पर समुद्र की लहरों में कोई भी परिवर्तन अभी तक नहीं आया। थर्ड पैसेज इज सम 20-30 ईयर्स लेटर सी हैड लाफ्ड एट द स्नैपशॉट सी बैटी एंड डॉली सी हैड से एंड लुक्ड हाउ दे ड्रेस्ड अस फॉर द बीच। इस पैसेज में पोएटिस बता रही हैं कि इस पिक्चर्स को क्लिक किए आज 20 से 30 ईयर्स हो चुके हैं और कैसे उनकी माँ उन्हें ये फ़ोटो दिखा करके हंसा करती थी। और वो बताती थी कि देखो मेरी बहनें बैटी एंड डॉली ने हम सबको किस प्रकार के अजीब कपड़े पहना दिए थे। और अपनी और अपने दोनों बहनों के कपड़ों को देखकर उसकी माँ बहुत तेज़ी से हंस पड़ती है। नंबर फोर इज़ द सी हॉलीडे विद हर पास्ट माइन इज़ हर लाफर बोथ ट्राई विद द लेबर्ड ईज ऑफ लॉस। पैसेज में पोएटिस बता रही हैं कि जब तीनों बहनें समुद्र तट पर मौज मस्ती के लिए चाचा के साथ गई थी, उस घटना को बीते हुए आज 20 से 30 वर्ष हो चुके थे, इसलिए वह पोएटिस की माँ के अतीत की बात हो चुकी थी। पर उस पिक्चर में, उस चित्र में जो उनकी ड्रेस को देख करके माँ हंस रही थी, उस हंसी को बीते भी आज कई वर्ष हो चुके हैं, पर वह हंसी अब कवित्री है, जो पोएटिस है उनके माँ के लिए एक अतीत बन चुकी है। उसी तरह से वो जो फोटो में जो हंसी है वो भी आज बहुत ही फीकी पड़ चुकी है। नंबर फिफ्थ इज नाउ सी हैज़ बीन डेड नियरली एज मैनी ईयर्स एज दैट गर्ल लिव्ड एंड ऑफ दिस सर्कमस्टेंसेज देयर इज नथिंग टू से एट ऑल इट साइलेंस साइलेंसेज वन इज द लास्ट पैसेज ऑफ द पोएम। और इस पैसेज में जो पोएटिस है वो कह रही है कि अब तो मेरी माँ को गुजरे हुए भी लगभग उतना ही समय बीत चुका है जितनी बड़ी वह उस फोटो में दिख रही थी। उनकी मृत्यु, जो उनकी डेथ हुई है, उससे मुझे कितना दुख हो रहा है ये मैं जानती हूँ, और अब मेरे पास कहने को कुछ भी नहीं रह गया है। और समय ने चुपके से उन पुरानी यादों तथा उनके माँ की जो यादें हैं उसको अब एकदम धुंधला सा कर दिया है। अब पोएटिस कह रही हैं कि अब मुझे अपनी माँ को याद करने से कोई फ़ायदा नहीं है, अब समय आ गया है जब मुझे सब दुखों को भुला देना है। और पोएटिस कह रही हैं कि टाइम के साथ साथ जो भी दुख होता है इंसान को, जो भी तकलीफ़ें होती हैं, वो सब धीरे धीरे कम होने लगती हैं। और टाइम एक ऐसा मरहम है जो हर दुख के यादों के घावों को भर देता है। आफ्टर वॉचिंग द वीडियो गिव मी आंसर ऑफ द क्वेश्चन What has the camera captured? If you have the answer of the question, then please comment me. Now, the summary of the poem has been completed. Don't forget to press the bell icon and subscribe my channel. Thanks for watching.